घुमक्कड़े जिंदाबाद दोस्तों। लगातार कई दिन की ट्रैवलिंग के बाद हम वापस अपने घर बस्ता पैक लौट रहे हैं ऋषिकेश। और इस बार ख़ास ये है कि हमारे पुराने मित्र विरोधी अक्षय नागर अक्की भाई ऑस्ट्रेलिया से आए हैं। मैंने विरोधी शब्द इसलिए यूज़ किया है कि देखिए अक्की है खैर यहाँ पे। विरोधी शब्द का ये अर्थ था कि जब हम कॉलेज के दौर में थे तो हमने चुनाव लड़ा था वाइस प्रेसिडेंट के लिए, तो अक्की जीता था ना। हाँ अक्की जीत गया था और मेरा नॉमिनेशन कैंसिल हो गया था। नॉमिनेशन इसलिए कैंसिल हुआ था कि मैंने क्लास नहीं लिया था। ऐसा नहीं कि लड़का क्लास लिया था, इसने स्पोर्ट्स कोटा से अपनी अटेंडेंस क्लियर कर ली थी और कल्चरल से मुझे अटेंडेंस नहीं मिल पाई थी। लेकिन ये था कि टक्कर थी, ऐसा नहीं कह सकते टक्कर नहीं थी, टक्कर थी। अगर वो नॉमिनेशन क्लियर होता तो हाँ तो टक्कर थी, लेकिन ठीक है जीत के भी क्या ही कर लिया। एक ही सीट पे बैठ के दो विरोधी चल रहे हैं, जिसको कहते हैं ना गठबंधन की सरकार। तो वो भी खैर नहीं बना था उस समय, लेकिन सरकार की हालत आज ऐसी है, बाहर कुछ और होती है, घर में एक सीट पे बैठे होते हैं। तो हम लोग बस ऋषिकेश पहुंचने वाले हैं। चेतन भाई बस 10 मिनट हमारे आगे सीट पे चेतन भाई हैं और इधर आदित्य भैया हैं। फंस रहे हैं आपका। अभी बहुत जल्दी में इन लोगों ने महाराष्ट्र में एक बहुत अच्छा शूट किया है राहुल गांधी जी का। श्याम भाई गया था शूट पे, तो अच्छा शूट किया लोगों ने। उसी बारे में हम लोग रास्ते में जिक्र करते हुए आ रहे थे। खास ये है कि ये तो अक्सर आ जाते हैं बस्ता पैक। अक्की का पहली बार ऋषिकेश आना है और मेरे लिए बहुत खुशी की बात है। मतलब कुछ दिन पहले ही अक्की का मैसेज आया था कि मैं इंडिया आते ही भाई बस्ता पैक आऊँगा। और ये खास पूरा ब्लॉग जो है ना अक्की के लिए ही डेडिकेटेड है भाई। क्योंकि मैं भी अक्की के लिए ही दिल्ली से निकला ऋषिकेश आने के लिए। और ये सच में बहुत मेरे लिए मोहब्बत की बात है कि लोग इतनी मोहब्बत कर रहे हैं। अक्की का शुरू था क्या तूने अपना कुछ शुरू किया तो मुझे आना है। मतलब डे फर्स्ट से इसका था प्रॉमिस, जाते जाते भी नहीं जा पाया था। अब मैसेज भी अक्की ने किया था और नहीं बन पाया था, जाने से पहले नहीं इंडिया बन के पाया उन था। 16 दिनों में से 2-3 दिन कीमती निकाल के आया है। और 15 बड़ी दिन बात के यह लिए है कि 15 दिन की छुट्टी पे सिर्फ अक्की आया है। तो उसमें भी इसका ये था कि नहीं मुझे बस्ता पैक का विजिट करना है यार, गोपालन और चलना है साथ। तो थैंक यू अक्की यार। तो ऑस्ट्रेलिया से बस्ता पैक करके आ गया और बस्ता पैक के लिए आ गया। तो यही अपनी ताकत है, काम करते रहना। और बताओ ऑस्ट्रेलिया में कैसा चल रहा है सब कुछ? भाई ऑस्ट्रेलिया में सब अच्छा ही चल रहा है, बस अभी धीरे धीरे गए हैं, सेटल हो रहे हैं। आओ आप लोग जल्दी, अब आप बस्ता पैक करके ऑस्ट्रेलिया कोशिश आओ। करते हैं। गर्लफ्रेंड वगैरह बनी? अरे ये थोड़ा सवाल देखिए ऐसे सवाल में एक गाना बजा रहा है यार। ये कौन सा सेंस है यार? ये तो- गाना कुछ कह रहा था इसलिए मैंने थोड़ा सा नहीं तो ये बात बहुत सीरियस है कि अक्की की गर्लफ्रेंड बनी कि नहीं बनी। नहीं, ये सवाल थोड़ा पेचीदा सवाल है। थोड़ा सा स्लो करते हुए आगे चलना चाहिए। चाय और बन मक्खन खाएंगे, थोड़ा सा आगे, थोड़ा सा और आगे। ये कैमरा ऑफ कैमरा बता सकते हैं। ये बस थोड़ा यही पे। पेचीदा सवाल है। तो ये लगा ले, सफारी पीछे लगा ले, आगे लगा ले, आगे लगा ले। भाई आगे लगा लेगा ये तो पेचीदा सवाल है, इसको डायरेक्टली नहीं बोला जा सकता। हाँ ये थोड़ा पेचीदा सवाल है, ये ऑन कैमरा नहीं हो सकता है। अच्छा कट के बाद यहाँ बात के करेंगे। कल्चर और वहाँ के कल्चर में क्या थोड़ा सा डिफरेंस तुझे सबसे पहला दिखा तुझे? भाई सबसे पहले यहाँ से जाने के बाद सबसे जो डिफिकल्टी होती है हमारे लिए ना कि वहाँ लोग रूल्स को फॉलो करते हैं, यहाँ नहीं करते। ये ठीक है, हम भी नहीं किया करते हम भी नहीं किया करते थे। वहाँ जाने के बाद जब गाड़ी चलाई पहली बार तो लगा कि यार क्या करना है मेरे को, कर क्या रहा हूँ मैं। तो ठीक है रूल्स वही हैं जो हमारे यहाँ है, ऐसा नहीं है वहाँ कुछ अलग रूल्स है रेगुलेशन है, लेकिन वो follow है कि वो फॉलो होते हैं और यहाँ फॉलो नहीं होते हैं। तो ये है। ये चीज मेरे ख्याल से कॉलेज में भी अप्लाई होती होगी। वहाँ कॉलेज को लोग कॉलेज समझते हैं, हमने नहीं समझा। हाँ वो है, वहाँ कॉलेज के लिए लोग क्लास के टाइम पे जाते हैं। जैसे मैं भी क्लास के टाइम पे जाता था, जो यहाँ नहीं जाता था। यहाँ पूरे दिन कॉलेज में मतलब कुछ कैरियर नहीं को कर रहे हैं। सीरियस लिया जा रहा है, कुल मिला के कहा जा सकता हाँ है। ये कहा जा सकता है, ऐसा है। तो और इसी के साथ कैसा लग रहा है? हाँ अभी ऋषिकेश पहुंचे हैं, अब देखते हैं अभी जाके आगे भाई का बताएंगे बस्ता कैसा पैक लग का। रहा है। वापस जब निकलेंगे वहाँ से तो फिर रिव्यू दिया बताएंगे। अभी चलते हैं, फिर चाय पीते हैं एक कप बढ़िया से। खिला दोगे? हाँ बन मक्खन आपको खिलाते हैं बढ़िया सा अपने ऋषिकेश का, और फिर सीधे कैंप के लिए ही निकलते हैं। सुबह का टाइम हो गया मॉर्निंग। तो
चाय सब लोग पिया जाएगा ना? बढ़िया चाय पीते हैं फिर पहुंचते हैं कैंप साइट पे। राम राम अंकल जी, कैसे हो आप? 2 बन मक्खन कर दीजिए, 4 चाय कर दीजिए। तो ठंडी सी लग रही है गोपाल भाई। मैंने तो ऋषिकेश आ गए हम। अभी हम जानकी पुल के पास हैं। टाइम हो रहा है 5:02। कितना बज रहा है? 5:02। 5:02 हो रहे। एकदम सुबह सुबह का टाइम है और हवा तो ऐसी चल रही है कि शायद आवाज़ भी वॉइस जा रहा होगा मेरे ख्याल से। बिल्कुल बिल्कुल। और बहुत मतलब जान बसती है गंगा किनारे हमारी। मैं तो ये कहता हूँ हमेशा, चाहे वो बनारस से घाट हो चाहे ऋषिकेश से घाट हो, गंगा माँ के किनारे सुबह वॉक करना ही अपने में अद्भुत एकदम ऐसी फीलिंग है जिसको हम बता नहीं सकते हैं, सिर्फ महसूस कर सकते हैं। अक्की का पहली बार ऐसा है तो अक्की ही शायद इस चीज़ को रिलेट कर पा रहा होगा। मैं कभी हरिद्वार और मैं गंगा मतलब मैं इधर कभी नहीं आया, तो मेरा पहली बार ऐसा वो है कि मैं यमुना गंगा पे तो किनारे। घूमे हैं। हाँ, यमुना पे मैं घूमा हूँ बहुत बार, लेकिन गंगा किनारे शायद मेरा पहला वो है। थैंक यू गोपालन भाई। एकदम फ्रेश सा फील हो जाएगा जो 5-10 मिनट में मॉर्निंग में ही। ऐसा जो थकान थी हमारी दिल्ली दिल्ली से यहाँ तक की सारी थकान अभी दूर हो जाएगी। और पीछे हमारे ये जानकी पुल दिख रहा है, माँ गंगा के उस पास परमार्थ आश्रम है अक्की भाई, वो सामने, और वो राम झूला है और लक्ष्मण झूला थोड़ा सा दूर है। खैर लक्ष्मण झूला इस समय कंस्ट्रक्शन मोड में, नया झूला बन रहा है। सुन रहा हूँ उसका बन रहा है कांच वाला। अच्छा, तो देखते हैं जब बनने के बाद। फिलहाल तो हम माँ गंगा के दर्शन करने जा रहे हैं नीचे। और जय माँ गंगा। ऐसे ही आनंद मिलता रहे गंगा किनारे आने का, सुबह की वॉक करने का। तो अभी कुछ देर हम लोग बैठेंगे शांति से, यहाँ से धीरे धीरे बस्ता पैक कैंप की तरफ बढ़ेंगे। यहाँ से कैंप की दूरी करीब 17 किलोमीटर है। तो अक्की आया है पहली बार ऋषिकेश, और ख़ास वो ऑस्ट्रेलिया से बस्ता पैक ट्रिप के लिए आया है। तो मेरी कोशिश है कि मैं उसको ऋषिकेश के अच्छी अच्छी जगहों को एक्सप्लोर करवा सकूँ और बेहतर तरीके से मैं। गुड मॉर्निंग दोस्तों, अभी हम अपने बस्ता पैक कैंप पे हैं और हम लोग का प्लान है कि हम कहीं घूमने जाएं आज टिहरी की तरफ। अभी हम पौड़ी में हैं तो हम टिहरी की तरफ, नरेंद्र नगर या कुंजापुरी मंदिर की तरफ घूमने जाएं। एक्चुअली अक्की आया हुआ है, वो इससे पहले कभी ऋषिकेश आया नहीं, और उसको रात में वापस दिल्ली जाना क्योंकि उसके घर में फैमिली फंक्शन है, और फिर वो निकलेगा कुछ दिन बाद ऑस्ट्रेलिया के लिए। तो बहुत आराम कर लिया हम लोगों ने। हमारा पूरा प्लान है कि हम जल्दी से तैयार हों और निकले आगे के यात्रा पे। तो अक्की से मिलवाता हूँ, पूछता हूँ कितना मज़ा आया उसको 2 दिन में। ये पीछे नीचे जो था ना, नॉन लग्जरी कैंप था मेरा, और ये ऊपर लग्जरी कैंप्स है। तो अब यही लड़के बताएंगे कि इनको कितना मज़ा आया बस्ता पैक कैंप में। और ये रिव्यू लेने के बाद हम तुरंत अभी निकलते हैं घूमने के लिए, काफ़ी देर हो जाएगी। अक्की अभी तो हम जा रहे हैं टिहरी घूमने। हाँ भाई, तू ही बता, तुझे 2 दिन कैसा लगा यहाँ पे? बहुत अच्छा था भाई। मतलब अगर आपको 2 दिन का टाइम है आपके पास और आपको थोड़ा रिलैक्स करना है, नेचर को देखना है, तो आप बस्ता पैक आ सकते हैं। ठीक है, सर्विस ठीक है, यहाँ के जो इनके कैंप साइट है, टेंट है, बाकी जो स्पोर्ट्स हैं, और खाना तो बहुत अच्छा था, खाना बहुत अच्छा है। तो रिव्यू तो ऐसा कुछ मैं नहीं, मेरे को पता कि मुझे क्या बोलना चाहिए, लेकिन मेरे हिसाब से बेस्ट था मेरे लिए। ठीक है, मैं बहुत जगह घूमने गया हूँ, बहुत जाता रहता हूँ, हिमाचल धर्मशाला गया हूँ पहले। ठीक है, तो बहुत अच्छा था। थैंक यू गोपालन भाई, वेलकम भाई, इतना वेलकम। अच्छा होस्ट करने के लिए। चेतन भाई कैसा लगा आपको? मैं बस ये कहूँगा, ऋषिकेश आ चेतन ने गाड़ी खूब चलाई यार, खूब बढ़िया इसने ड्राइविंग की, खूब घुमाया इसने हमें। ऋषिकेश अगर आ रहे हो तो बस्ता कैंप ज़रूर आओ, और कम से कम एक रात का टाइम लिखो। आदित्य, अरे हम तो यहीं के रहने वाले हैं भैया, हम तो आते रहते हैं, कोई दिक्कत है नहीं। ये आपके फेवरेट प्लेस में से है? हाँ भाई, जब भी आता हूँ यहीं आता हूँ सीधे। विपिन, कैसे रहे अपने आपके दोस्त जो आए हैं यहाँ पे, कैसे एंजॉय किया आपने, क्या क्या? अच्छा था, इनके साथ मज़ा आया। मैं चाहूँगा आते रहें ये जब भी आए, और अपने साथ ग्रुप भी लाएं, अच्छी ग्रुप हो। देखिए जो मार्केटिंग करता है ना, अच्छी बात है, खैर मार्केटिंग का काम विपिन का है, तो उसके ऊपर दबाव रहता है कि कहीं से कुछ निकलना चाहिए, ग्रुप्स आने चाहिए, जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो अभी हम निकल रहे हैं तैयार होकर फटाक से टिहरी के लिए। हम वहाँ जाएंगे नरेंद्र नगर और कुंजापुरी मंदिर, तो मिलते हैं फिर वहीं पे कुंजापुरी मंदिर पे।